So hello guys, in this video we will discuss the cutoff, the expected cutoff of Karnataka state. What will be the cutoff of Karnataka state in the BMS course? As you all know that the Karnataka has a lot number of seats in MBBS, but in case of BMS there are only 4 colleges. As you can see in this slide here, you can see that there are only 4 colleges, one in Bangalore, one in Mysore, and one in Bellary, and one in what is the name, I could not pronounce even. So these are all the 4 colleges which are the government colleges. Sorry, I can't pronounce the name. Bivo Moga. Okay, sorry if I pronounce it wrong, because I'm not a native of Karnataka. So these are all the 4 colleges of Karnataka, and the total number of seats, I think so the total intake is 320 only. So there is a higher competition in Karnataka for BMS than in MBBS, because in MBBS there are a lot of seats in Karnataka, but in BMS there are only 320 seats. So in these 4 colleges only you will get the admissions, and you can see the distribution of seats in the SCST and all the categories, OBC general, hai na? You can see here all the distribution of the categories, and now we will discuss about the cutoff. Okay, so let's continue. Yahan par aap dekh sakte hai. Here there are only 4 colleges in the BMS in the Karnataka, so minimum the which is it considered 500 marks in the NEET for you to get a safe score. But I will say for a general category student there is 500 marks is enough, but for OBC 480 marks is also enough. For SCST even the reservation, after the reservation 350 plus marks I will say it is a safe score, and ST 320. For UR PH 450 plus marks is enough. So these are all the expected cutoff, but as you know it changes along with the in the different level and the different, as you know that the difficulty of examination also differs the cutoff, and the number of seats, reservation, these are all the factors which can differ the cutoff every year. So these are the expected cutoff of BMS, but as you can see there are only 4 colleges in the Karnataka state. So the cutoff may increase, cutoff may decrease, but if you are getting a little bit of the plus 10 plus 5 according to this slide, then you will get a government college in the Karnataka state. Okay, plus 5 plus 10 marks will do, but if you are getting, like if you are a general category student and you are getting 300 marks, then you should not expect a BMS college in Karnataka, because there are only 4 colleges, and you can expect your admission in the All India quota. In the All India quota you will get some college in All India quota, through that you can get colleges all over the India. So you should expect getting a college there, but not in the Karnataka state. If you are low score, then you should not expect getting a college in Karnataka, but if you have a low score, then you should apply for All India counseling. That will really help you. You should apply for All India counseling, and through that you will get a college all across the India. You can get any college, even you can get the top college, because in Karnataka specifically the cutoff of BMS is higher as compared to all the other states in the India. So that is why I am telling you, and thank you very much for watching the video till the end. So I know ki aap mein se kafi sare log government exams ki preparation kar rahe hai, kafi sare log entrance exams ki preparation kar rahe ho, JEE, NEET ya fir dusri jo ICR ki exams hai, veterinary ki exams hai, nursing ki exams hai, BMS वगैरह. तो इन सब के लिए आजकल मटेरियल मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है. तो मतलब जैसे आप YouTube पर सर्च करते हो तो आप लोग को इतना एक्सटेंसिव मटेरियल मिल नहीं पाता. जैसे आपका सिलेबस है उससे काफ़ी ज़्यादा हट के आपको मटेरियल मिलता है ऑनलाइन YouTube पर या फिर कहीं और वेबसाइट्स पर. पर अगर आप एक ऑप्शन कंसिडर करते हो मेरी तरफ से, आई विल रिकमेंड अन अकेडमी पर आप लोग को जो है बैच कोर्सेज मिलते हैं. वहाँ पर आपका जो कोर्स है वो पूरी तरीके से डिज़ाइंड होता है, एक मतलब जैसा आपके सिलेबस में दिया हुआ है सिलेबस के हिसाब से ही वहाँ पर पूरे कोर्सेज चलते हैं. तो आपको एक ही जगह एक प्लेटफॉर्म पर सारे कोर्सेज एंड विद द टॉप एजुकेटर्स ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया में जो टॉप एजुकेटर्स है, जो टॉप के जो लोग हैं वो लोग आपको पढ़ाते हैं, टॉप के टीचर्स आपको पढ़ाते हैं. और इसी के साथ साथ लाइव लर्निंग होती है, मतलब कि जब आपको टीचर पढ़ा रहा है तो आप वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है और आप उनसे कभी भी कोई भी डाउट पूछ सकते हैं. तो दीज आर ऑल द फीचर्स ऑफ अन अकेडमी. यहाँ पर आप लोग अगर अन अकेडमी का प्लस वाला कोर्स लेते हो जिसमें आपको कुछ और जो फीचर्स मिलते हैं, ये सब तो मैंने आपको फ्री वाले फीचर्स बताए. जो प्लस वाले कोर्स को जो फीचर्स है उसमें आपके बैच बनाएंगे,
वहाँ पर आपके बैच बनाए जाएंगे और वहाँ पर आपको जो है लाइव लर्निंग के साथ साथ वहाँ पर डाउट क्लियर होते हैं और टेस्ट सीरीज़ होती है, इतने सारे आपको फीचर्स मिलते हैं। जैसे कि आप टेस्ट सीरीज़ अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको अगर ऑफलाइन आप कहीं पर भी टेस्ट सीरीज़ देते हो तो वहाँ पर आपको जितनी कॉस्टिंग पड़ेगी उतनी इसमें टोटल जो अनअकैडमी की जो कॉस्टिंग है उतनी उसकी टोटल कॉस्टिंग हो जाती है। मतलब कि अगर आप कहीं ऑफलाइन जाओगे और ऑफलाइन में आप जितना पैसा दोगे कोचिंग में उससे अच्छा आपको और उससे अच्छे फीचर्स आपको अनअकैडमी पे मिल सकते हैं ऑनलाइन एट योर कंफर्ट ऑफ योर होम। अपने घर पे ही बैठ के आप पढ़ाई कर सकते हो। अगर आपके पास वो रिसोर्सेज नहीं है देन यू कैन एनेबल ऑल दिस कोर्सेज। एंड अगर आपकी कोई गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन चल रही है या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन चल रही है तो हो सकता है कि आपके पास वो सारे रिसोर्सेज अवेलेबल ना हो तो अनअकैडमी पर आप लोग ये कोर्सेज लेकर के यू कैन बाय। और अगर आपको थोड़े से पैसे बचाने इफ़ यू नीड सम डिस्काउंट और समथिंग एल्स तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑफर्स आते हैं अनअकैडमी की तरफ से, रेगुलरली ऑफर्स आते रहते हैं काफ़ी सारे। आप वहाँ पर जाएंगे उनकी वेबसाइट पर उनके ऐप पर तो आपको काफ़ी सारे ऑफर्स मिलेंगे। और यहाँ पर एक कोड मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा जो कोड है ARPIT10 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 जो मेरा कोड है, जैसे ही आप इसको अप्लाई करते हैं तो आप लोग को देखने मिलता है कि 10% आपका पैसा बच गया है। जैसे कि अगर कोई कोर्स है मान लीजिए 50,000 का तो उसमें अगर आप मेरा कोड लगाएंगे तो 5,000 रुपीज़ आपका वहाँ पर इंस्टेंटली ऑफ हो जाएंगे। तो ये आपको एक थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है अगर आप लोग मेरा कोड लगाते हैं। तो ये सारे फीचर्स हैं अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के और आई होप कि आप सभी लोग इसका पूरी तरीके से उपयोग लेंगे। बिकॉज आज के दुनिया में आपको कोई भी अगर एक जगह पर सारी चीज़ें मिल जाती है, जैसे YouTube पे भी आप कोई चीज़ें सर्च करेंगे तो आपको एक जगह पर वो मिलना बहुत मुश्किल है। पूरा कोर्स आपको एक ही जगह मिल जाए, टॉप एजुकेटर्स भी एक जगह मिल जाए, प्रैक्टिस टेस्ट मिल जाए, एक्सटेंसिव कवरेज ऑफ सिलेबस मिल जाए, तो ये सब कुछ एक जगह पर मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अनअकैडमी ने ये सारी चीज़ों को एक जगह ला दिया है एंड एट अ वेरी रीजनेबल कॉस्ट दे आर ऑफरिंग यू द बेस्ट ऑफ द कोर्सेज फ्रॉम द बेस्ट ऑफ द टीचर्स ऑफ ऑल ओवर द कंट्री। तो आई होप कि आप सभी लोग एक बार ज़रूर से अनअकैडमी प्लस को ट्राई करेंगे। एंड इफ़ यू अगर आप बाय करना चाहते हैं कोर्स को तो आप लोग मेरा कोड ज़रूर लगाना, आपके थोड़े पैसे बच जाएंगे और उससे अनअकैडमी को भी फ़ायदा होगा। ARPIT10 कोड है मेरा ARPIT10 इज़ माई कोड। आप सभी लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं एंड इट विल बेनिफिट यू इन फाइनेंशियल वेज ऑल्सो। और इतने आपको यहाँ पर थोड़े से 10% डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप लोग मेरा कोड लगाते हैं ARPIT10। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल दी एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड लाइक दिस वीडियो।